हाय फ्रेंड, दिस प्रिंस, आप सभी को टेक्निकल नेटवर्क में स्वागत है। आज का वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूं आपका पेन ड्राइव या एसडी कार्ड या हार्ड डिस्क किस तरह आप रिपेयरिंग करेंगे। तो ये नॉर्मली ख़राब नहीं हो जाता है, कुछ फाइल एरर हो जाता है। जो एरर को आप अगर जो माध्यम में बताऊंगा उस माध्यम से अगर करेंगे तो नॉर्मली आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। उससे पहले अगर मेरा चैनल आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरा टेक्निकल नेटवर्क में चैनल में जाके आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर सब्सक्राइब किए हैं उसके लिए मेरी मेनी थैंक्स। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, कि यहाँ पर राइट क्लिक करना है। अगर विंडोज 8 आपके पास है देन आपको यहाँ पर कमेंट प्रॉम्प्ट यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ये नॉर्मली डॉस की तरह शो करेगा जो आपको ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ फ्री मिल जाता है। तो इसके लिए कुछ अलग सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। उसके बाद आपको क्या है, थोड़ा सा यहाँ पर कुछ कमेंट्स आपको लिखना है। जो कमेंट्स मैं बता रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। देन आपका जो एसडी कार्ड है या हार्ड डिस्क फॉर्मेट करना चाहते हैं या पेन ड्राइव फॉर्मेट करना चाहते हैं, फॉर्मेट नॉर्मली हो जाएगा एंड न्यू करके इंस्टॉल भी हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर लिखना है डिस्क पार्ट। तो मैं डिस्क पार्ट लिख रहा हूँ। ये मैंने लिख दिया डिस्क पार्ट। देन मैं एंटर में क्लिक करता हूँ। एंटर में क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करेंगे। तो ये देखिए डिस्क पार्ट में आ गया। ये डिस्क पार्ट में आ जाने के बाद यहाँ पर मेरा कितना डिस्क है ये मैं यहाँ पर लिखता हूँ। सिलेक्ट डिस्क, सॉरी लिस्ट डिस्क। लिस्ट डिस्क बोल के यहाँ पर एंटर में क्लिक करेंगे तो कितना मेरा यहाँ पर जो डिस्क है, एक देखिए सबसे ऊपर में दिया हुआ है डिस्क 0। ये ऑनलाइन में है तो ऑनलाइन मतलब ये चालू है। एंड ये 149 GB का है मेरा, मतलब ये मेरा हार्ड डिस्क है। और डिस्क 1 में जो दिया हुआ है ये मेरा 1921 MB का है, मतलब ये मेरा जो है एसडी कार्ड है। तो ये थोड़ा सा आप देख लेंगे जो कौन सा आपका एसडी कार्ड है। अगर गलती से अगर आपका हार्ड डिस्क कुछ आप चूज़ कर लिए तो हार्ड डिस्क आपका फॉर्मेट हो जाएगा, देन आपका पूरा जो डेटा है ये उड़ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए डिस्क 1 में दिया हुआ है मेरा मेमोरी कार्ड। ये 1921 मतलब 2 GB का है मेरा MB, मतलब 2 GB का है मेरा। तो ये है मेरा एसडी कार्ड का और ऊपर में मेरा हार्ड डिस्क है। तो मुझे एसडी कार्ड अभी फॉर्मेट करेंगे तो एसडी कार्ड को चूज़ कर लेते हैं। तो उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है सिलेक्ट डिस्क 1। तो डिस्क 1 मेरा मेमोरी कार्ड है, जो एसडी कार्ड है। तो सिलेक्ट कर लिया मैंने डिस्क 1 को। देन मैं एंटर प्रेस करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए सिलेक्ट हो गया मेरा डिस्क 1। देन इसके बाद इसको क्या करता हूँ, मैं क्लीन कर देता हूँ। ये मैंने लिख दिया क्लीन। देन प्रेस करता हूँ एंटर। तो यहाँ पर दिखा रहा है कि मेरा सिलेक्टेड जो डिस्क 1 है ये क्लीन हो गया है। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, इसको पार्टीशन करना है। तो पार्टीशन करने के लिए यहाँ पर लिखना है आपको क्रिएट पार्टीशन मेमोरी। तो ये मैंने क्रिएट पार्टीशन मेमोरी लिख दिया। उसके बाद मैं एंटर प्रेस करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर पार्टीशन हो गया। अच्छा, क्लीन का बात कर लेते हैं थोड़ा सा। जो यहाँ पर आप क्लीन लिखे थे, हम क्लीन लिखने के बाद एंटर किए थे। अगर आपका एक बार में नहीं लेता है तो 2-3 बार ट्राई कीजिए तो हो जाएगा क्लीन। ठीक है, तो ये मेरा क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी सिलेक्ट हो गया है। तो पार्टीशन हो गया है, अब इसको एक्टिव कर देते हैं। एक्टिव करने के लिए एक्टिव मैंने लिख दिया है। उसके बाद एंटर क्लिक करते हैं तो ये मेरा हो गया एक्टिव। एक्टिव हो जाने के बाद जो पार्टीशन है पार्टीशन 1, सिलेक्ट पार्टीशन 1 बोल के लिखना है। तो पार्टीशन 1 को मैं सिलेक्ट कर लिया और एक बार सिलेक्ट पार्टीशन 1, देन एंटर। तो ये मेरा पार्टीशन 1 सिलेक्ट हो गया है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर आपको फॉर्मेट करना है। तो फॉर्मेट के लिए जो आपको लिखना है पहले देख लीजिए।
फॉर्मेट लिखने के बाद स्पेस देना है, स्पेस देने के बाद FS, उसके बाद आपको स्पेस नहीं देना है, इजिकल टू के पास FAT FAT32 में मुझे फॉर्मेट करना है। फॉर्मेट करने के बाद मैंने FAT32 का आपका जो है FAT32 मतलब FS मतलब आपका हो जाता है ये फाइल सिस्टम FAT32 का रहेगा। ठीक है, इसको मैं एंटर प्रेस करता हूँ। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, तो वीडियो थोड़ा सा मैं पॉज कर देता हूँ अभी। तो जब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो देखिए ये 100% हो गया है। हो जाने के बाद उसके बाद देखिए यहाँ पर जो डिस्क पार्ट सक्सेसफुली फॉर्मेटेड द वॉल्यूम, तो थोड़ा सा आप चेक कर लेते हैं कि मेरा अब ये जो एचडी कार्ड है ये चल रहा है कि नहीं। तो देखिए ये जो मेरा एचडी कार्ड है तब शो नहीं कर रहा था, तो अभी पूरा टोटली 2 GB मेरा शो कर रहा है यहाँ पर 1.80 GB। आप चाहूँ तो मैं यहाँ पर गाना भी रख सकता हूँ या वीडियोस भी रख सकता हूँ, कुछ भी फाइल भी यहाँ पर रख सकता हूँ। मैं दिखा दे रहा हूँ, देखिए कोई भी फाइल में चाहूँ तो यहाँ पर आप स्टोर कर सकता हूँ। ठीक है, तो इस तरह आप चाहें तो कोई भी एचडी कार्ड या मेमोरी कार्ड सॉरी मतलब पेन ड्राइव या हार्ड डिस्क को आप चाहें तो फॉर्मेट कर सकते हैं। ठीक है, तो आई होप ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट्स करिए, कमेंट्स करना मत भूलिए। एंड अभी के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।